ये देखिए दोस्तों, व्हील चेंज का काम हो रहा है। व्हील चेंज का काम हो रहा है। एससी गाड़ी है, इसमें व्हील का प्रॉब्लम है, इसलिए व्हील चेंज का काम होने वाला है। यहाँ पर व्हील चेंज होगा। दोस्तों, यही व्हील लगेगा इस बॉक्सन वैगन में। देखिए दोस्तों, ये लिफ्टिंग हो रहा है बॉक्सन वैगन। और इसके बाद व्हील को अंदर ठेल कर डाला जाएगा। देखिए, व्हील को अंदर डाला जा रहा है। एक व्हील अंदर चला गया है, दूसरा व्हील डाला जाएगा, उसको भी ट्रॉली में फिट किया जाएगा। दोस्तों देखिए, ये ट्रॉली में लगभग फिट हो चुका है। देखिए, आवाज़ हुई, अच्छी आवाज़ हुई, फिटिंग हो चुका है लगभग। इस तरह इस बॉक्सन वैगन का डिफेक्टेड व्हील को चेंज कर दिया गया।